हेलो स्टूडेंट, आज हम करेंगे साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट। यहाँ हमारे को अल्फ़ाबेट दिए गए हैं। हर अल्फ़ाबेट की अपनी साउंड होती है। तो आज हम देखते हैं ए से अ। जो ए निकलता है, अ निकलता है, वो ए से निकलता है। बी से निकलता है ब। सी से क। डी से ड। ई से ए। ई निकलता है या एक निकलता है। एफ से फ। जी से ग। एच से ह। आई से ई। जे से ज। के से क। एल से ल। एम से म। एन से न। ओ से आ। पी से पा। क्यू से क्व। आर से र। एस से स। टी से ट। यू से अ। वी से व। डब्ल्यू से वह। एक्स से एक्स या कस कहते हैं। वाई से य। जेड से ज। ये है बेटा हमारे साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट। जब हम कुछ भी स्पेलिंग लिखते हैं, हमें स्पेलिंग लिखने में जो दिक्कत ना आए तो हम साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट का सहारा लेते हैं, जिससे हमें अपनी स्पेलिंग को बनाने में आसानी होती है। मानो हमने लिखना है बॉक्स, आपको पता चला कि बॉक्स है ब से और वो ब का अल्फ़ाबेट क्या हुआ बी, तो आपको बॉक्स लिखने में आसानी होगी। तो इसलिए हम यूज़ करते हैं साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट। तो आज हमने किया साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट।